अस्सलाम वालेकुम टू ऑल माय फ्रेंड्स। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल बजीज़ पैरोट को और घंटी के आइकन को दबा दें ताकि आपको हमारी वीडियो मिले सबसे पहले और सबसे जल्दी। आज मैं आपको बताऊंगा कॉकटेल की प्रोग्रेस के बारे में। प्रोग्रेस दिखाने से पहले मैं आपको इनके कुछ टिप्स दे देता हूं। जैसे कि कॉकटेल अगर आप पालते हैं तो वो एक बहुत ही शर्मीला परिंदा है। मतलब कि जो है ना वो ब्रीड इस तरह करता है जैसे किसी को पता नहीं चले। अगर आपको कॉकटेल पालने हैं तो कोई बच्चा उस घर पे नहीं होना चाहिए और कोई उसको देखने वाला नहीं हो। खाली आवाज़ चुपके रहे, दाना पानी डालें और वापस चले जाएं। ये होती है टिप्स। अगर आपके पास उस कॉकटेल के पास आना जाना मुस्तकिल लगा रहेगा, वो कभी भी ब्रीड नहीं करेगा और कभी भी आपको मुनाफा नहीं देगा। तो इसलिए आप लोगों को जब कॉकटेल पाने का शौक़ उठे तो जो है ना आप लोग उसे जो है ना वो सीक्रेट जगह दें जहाँ पे कोई आता जाता ना हो। सही है। और दूसरी बात जो है मैं आपको इसकी प्रोग्रेस दिखाता हूँ। इसने पहले भी ब्रीड की थी, उसमें इसने 2 एग्स दिए थे जो दोनों के दोनों इनफर्टाइल थे। अब इसने सेकंड ब्रीड की है। इस सेकंड ब्रीड में इसने 3 अंडे दिए हुए थे। अभी चेक करते हैं कितने अंडे और कितने बच्चे हैं, पता चल जाएगा। चलो मैं आपको इनकी प्रोग्रेस दिखाता हूँ, देखते रहिए। अभी मैं आपको दिखाता हूँ इसकी प्रोग्रेस। ये नर बैठा हुआ है और ये मादी। अंडे इसके 2 तो दिखे हैं, 3 दिखे हैं अंडे। कितने हट नहीं हुई है, नर हट नहीं है इसका। और आगे सामने वापस इसमें आपको मैं दिखाता हूँ वीडियो रोक के। ये आपको मैंने दिखाया था, इसके 3 अंडे थे जो उसने अभी नीचे दबाए हुए दिखा नहीं रहा। परेशान नहीं करना चाहिए मैंने, इसलिए मैं आपको सही से दिखा नहीं पाया। अगर इसमें से कोई बच्चा निकलेगा तो मैं आपको इन्फॉर्मेशन ज़रूर दूंगा। तो इसके लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें ताकि आपको हमारी वीडियो मिल जाए सबसे पहले।